अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम आपको मुर्गे दिखा रहे हैं और एक जो मुर्गा है दोस्तों एक असील नस्ल का है और दूसरा जो है ये भी असील नस्ल का है और एक वाइट कलर का है और एक रेड कलर का है और दोनों बहुत ही खूबसूरत हैं और बहुत ज़बरदस्त हैं। इनकी जो पहचान होती है दोस्तों वो ये होती है कि इनके जो टांगें होती हैं वो पीले कलर की होती हैं और जो वाइट कलर की टांगें होती हैं जिनकी वो ख़ास ही असील नस्ल के होते हैं और बहुत ही कीमती होते हैं। तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पे नए आए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, कमेंट्स दें, लाइक करें और शेयर करें और हमारी आने वाली वीडियो के लिए आप बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें ताकि हमारी आने वाली वीडियो का आपको पता चल सके। तो दोस्तों इस तरह की और भी बहुत ही अच्छी अच्छी वीडियो हम आपके लिए लाते रहेंगे, तो आप हमारा चैनल पेट्स जियोग्राफिक देखते रहिए। तो ये जो परिंदे हैं दोस्तों बहुत ही खूबसूरत होते हैं और बहुत ज़बरदस्त हैं। तो इनकी जो खुराक है वो दाना होता है, बाजरा होता है, चावल होता है, ये इनकी खुराक है होती है। और इनका जो ब्रीडिंग सीज़न है वो मार्च और अप्रैल भी होता है और वो बहुत ही ज़बरदस्त इनका ब्रीडिंग सीज़न होता है और इनके जो बच्चे होते हैं वो इस सीज़न में सही बच पाते हैं क्योंकि वो जो सीज़न होता है, वो जो मौसम होता है वो ज़्यादा हार्ड नहीं होता, वो इतना सख्त मौसम नहीं होता और इनके बच्चे जो हैं वो सही परवरिश पाते हैं। तो दोस्तों ये बहुत ही ज़बरदस्त मुर्गे हैं और बहुत ही प्यारे हैं, ये देखें। दोस्तों ये जो मुर्गे हैं ये तकरीबन 2 से ढाई माह के होंगे। अभी ये यंग हैं और ये फुल जवान नहीं हैं। तो इनके पैरों पे आप देख सकते हैं इनकी जो खारें होती हैं वो अभी पैदा हो रही हैं और छोटी छोटी हैं।